अरे यार ये बारिश भी ना बहुत खतरनाक है। यहाँ पर ये देखो मेरी टीवी के सिग्नल ही चले गए। इस बारिश के चक्कर में मेरे कपड़े भी नहीं सूख रहे हैं और भाई चड्डी भी नहीं सूख रही है, इसलिए मैं नहा भी नहीं पा रहा हूँ। मुझे बिस्किट लेने दुकान भी जाना है, लेकिन कैसे जाऊँ इस बारिश में। चलो भागकर जल्दी से चला जाता हूँ। अरे यार ये क्या हो गया, फिसल गया मैं तो। अगर आपको बारिश में ये वाली प्रॉब्लम्स होती हैं तो एस और नो लिख देना कमेंट में, और इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो।